विपुल जी, आप कहां पर हैं? किसी ने आपको दिल से याद किया है विपुल जी। कृपया आप अपना कीमती टाइम निकालकर आप उनसे बात कर लीजिए। मिस्टर विपुल जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। किसी को अर्जेंट बात करना है विपुल जी, कृपया आप उनसे बात कर लीजिए। हेलो मिस्टर विपुल जी, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।